हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे प्यारे से किचन में। आज हम बना रहे हैं ब्रेड सैंडविच इन माय न्यू माइक्रोवेव। तो सबसे पहले ब्रेड लीजिए, ब्रेड के ऊपर सारी हरी पीली नीली सब्जियां लगाकर उसके ऊपर बटर लगा दीजिए। बटर लगाने के बाद चारों ब्रेड को तैयार कर दीजिए अच्छे से रगड़ रगड़ कर। तो ब्रेड तैयार हो जाने के बाद अच्छे से, बहुत स्लो है हमारा बंदा बहुत ज़्यादा स्लो है यार। तो वेट करते हैं इस भाई का, कब तक ये तैयार करेगा। तो इसको डालते हैं सीधा अंदर, तो तैयार कर देते हैं इसको। तो मुझे याद आया बाद में कि मुझे एक और प्लेट डालनी थी इसके अंदर। तो हाँ, तैयार करते हैं फिर से। तो तैयार हो चुका है, बाहर निकालते हैं और ब्रेड के ऊपर ब्रेड रख देते हैं। ये हुर्रे तैयार हो गया। बनाते हैं कॉफ़ी। कॉफ़ी में पाउडर डाल के रेडी करते हैं। 1 2 3 लेट्स गो। और ये फुहारा आ जाएगा इसके ऊपर, फू आजा फुहारा, फू। तो पीते हैं कॉफ़ी को। बाय बाय, गुड नाइट।